फिलाखिर गुलाम पैदा हुआ, तुमसे पहले। सुन लड़की, हमने तो बड़ी कोशिश की कि ये बच्चा जिंदा ही ना रहे, मगर जिस जान को दुनिया में आना होता है ना, वो आके रहता है। आखिर है तो हमारे ख़ानदान का खून ना। मैं इसे मार सकती हूँ, मगर जंगल में भटकने के लिए नहीं छोड़ सकती। और भला कैद में भी तुम्हें कितना रखूँ? पीछे एक क्वार्टर है, वहाँ पर अपने बच्चे के साथ रहना। और एक बात याद रखना, अगर किसी को बताया कि ये किसकी औलाद है, तो मैं इस बच्चे का गला घोट दूंगी, समझी? आज भी वही डरी सहमी लाजो अपने बेटे की जान की बख्शी पर खुश है। 1 महीने बाद तुम पैदा हुए, तुम बादशाह बन गए और वो गुलाम। मैं यहाँ आप लोगों की बराबरी करने के लिए नहीं आता हूँ। मैं तो बादशाह की मोहब्बत में उसकी चाकरी करने के लिए आता हूँ। बादशाह मेरा जिगरी यार है, बल्कि यूं समझें कि छोटा भाई है मेरा। यहाँ क्या कर रहे हो बादशाह? बैठा हूँ मोहब्बों के पास। बागियों के पास बैठने से बगावत में शिद्दत आ जाती है। मैं बागी नहीं, मजलूम हूँ। तुम्हारे शौहर के जुल्म की भेंट चढ़ गई। हमारे खानदान की लड़की की शादी गैरों में बगावत ही है। ये तो तुम्हारे खानदान की बदनसीबी है। तो बदकिस्मती से तुम भी इसी खानदान की बेटी हो। मैं तो ये लेबल कब का उतार के अपनी छोटी सी दुनिया बसाने चली गई थी। मेरा एक छोटा सा घर था, शौहर था। इसी गम में मेरे भाई ने खुदकुशी की थी ना। मोहब्बत जो करता था तुमसे। मेरे भाई से अपने भाई की मौत का बदला तुम दिलवा तो चुकी थी। तुम्हारे भाई ने तो खुद को मारा था, मेरे भाई ने मुझे जीते जी मार दिया। कुछ अंदाजा भी है तुम्हें कि कैसे कैसे झूठ बोलकर हमने इस खानदान में अपनी इज्जत बचाई है? सबसे कहा कि आला तालीम के लिए बाहर चली गई है, और तुम मिलने के बाद भी खुद को इस कैद खाने में कैद कर लिया ताकि हर आने जाने वाले के दिल में हमारे लिए हजारों सवाल हों। तो कह देते ना कि मर गई है। खुदा की कसम तुम्हारे किसी खानदान वाले के सामने ना आती, लेकिन नहीं, तुम्हें तो अपने भाई का बदला लेना था ना मुझसे। वाह, कितनी आसानी से अपने भाई के किए हुए सारे गुनाह तुमने मेरी झोली में डाल दिए। जैसे कि उसने जो कुछ भी किया वो मेरे हुक्म पे किया। जानती नहीं हो तुम कि इस खानदान के मर्दों के रगों में खून बेशक खत्म हो जाए, लेकिन गैरत की गर्दिश से ये जीते रहते हैं। उठा तुम यहां से, नहीं तो तुम्हारी फुप्पी अम्मा तुम्हारे कानों में हमारे बारे में जहर ही घोलती रहेंगी। ऐसा कुछ नहीं करती है वो। सुकून मिलता है मुझे अम्मा पप्पो के पास, क्योंकि आप लोग तो मेरा दर्द समझते ही नहीं। हाँ, बिल्कुल नहीं समझना चाहते, क्योंकि हमें अपनी नस्ल आगे बढ़ानी है। तुम्हारे खन्नास के पीछे लग के हम बेनामो निशान नहीं मर सकते। बहुत प्यारी होती है ना नस्ल साहब जान।
मेरा भी दिल कहता है कि मेरी नस्ल कहीं जिंदा है। मर गई थी वो पैदा होते साथ ही। जान छोड़ दो हमारी। ये इस पानी से हाथ धो लीजिएगा। शुक्रिया। सुनो, बड़ी खुदगर्ज हो तुम। मेरे हाथ कौन धुलवाएगा? सॉरी, मैं भूल गई थी। ठीक हो? क्या कहा तुमने? पैदा हुई थी? मेरे यहाँ बेटी पैदा हुई थी? तुम लोगों ने तो कहा था कि मेरे यहाँ बेटा पैदा हुआ है, और था मेरे यहाँ बेटी पैदा हुई थी। बेटी? सच बताओ मुझको, मेरे यहाँ बेटी पैदा हुई थी? और तुम्हारे मुंह से सच निकल गया साहब जान? बताओ मुझको। मेरी